بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله الحمد لله کہ آج ہم نے اور آپ نے قرآن پاک سورہ بقرہ پورے طور پر سننے کی سعادت حاصل کی. سورہ بقرہ قرآن پاک کی سب سے لمبی سب سے بڑی سورت ہے, اور سورہ بقرہ سے ایک دو نہیں ہزاروں مسائل دینیہ, ہزاروں دسیوں ہزار مسائل دینیہ فقہاء کرام نے اخذ کیا ہے, نکالا ہے. آج جس حصے کی تلاوت ہوئی اس میں قصاص کے مسائل ہیں, طلاق کے مسائل ہیں, غزوات کے مسائل ہیں, حضرت داؤد علیہ السلام کیسے بادشاہ بنے اس کا ذکر ہے, انہوں نے جالوت کو کس طرح زیر کیا, قتل کیا اور اسلام کی حکومت کو قائم فرمایا اس کا ذکر ہے. قرآن پاک کی سب سے زیادہ عظیم آیت کریمہ آیت الکرسی کی بھی تلاوت ہم نے اور آپ نے کی, اس کو سنا ہم نے اور آپ نے, اور قرآن کریم کی سب سے بڑی آیت یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم, یہ سب سے بڑی آیت ہے, اس کی بھی تلاوت ہم نے اور آپ نے سنی. قرآن پاک کی ان دو آیتوں کی بھی تلاوت سنی جو سورہ بقرہ کے آخر میں ہے, اور جس کے بارے میں یہ روایت ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات عرش پر گئے تو آپ نے عرش الہی پر اس کو لکھا ہوا دیکھا اور بطور تحفہ کے اپنی امت کے لیے اللہ سے مانگ لیا, اور اس آیت کی ہم نے اور آپ نے آج سماعت کی ہے, اس کو ہم نے سنا ہے. یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے اور نیک بختی کی بات ہے. انہی آیات میں سے آج ہم نے اس آیت کی بھی تلاوت کو سننے کا شرف حاصل کیا جس میں روزے کی فرضیت کا ذکر ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. آج حافظ صاحب نے تلاوت کی, ہم لوگوں نے سنا. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کے ذریعے مسلمانوں پر روزوں کو فرض فرمایا, رمضان شریف کے اندر فرض فرمایا. اصل میں روزہ رکھنا یہ تو بہت ہی پرانی عادت ہے مسلمانوں کی, حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے ہی سے روزہ رکھتی ہوئی ہر امت آ رہی ہے. حضرت نوح کی امت نے بھی روزہ رکھا, حضرت موسیٰ کی امت نے بھی روزہ رکھا, حضرت داؤد کی امت نے بھی روزہ رکھا, حضرت عیسیٰ کی امت نے بھی روزہ رکھا. یہ بات دوسری ہے کہ انہوں نے اپنے دین کو کھلونا بنا لیا اور جب چاہا رکھا جب چاہا نہ رکھا. ہمارے دین اسلام نے اس کو متعین کر دیا کہ رمضان شریف کا مہینہ جب سے شروع ہوگا جب تک رہے گا اخیر تک تم کو روزہ رکھنا ہے. اب چاہے وہ رمضان جاڑے میں آئے تب رکھنا ہے, گرمی میں آئے تب رکھنا ہے, برسات میں آئے تب رکھنا ہے, موسم بہار میں آئے تب رکھنا ہے, اس موسم میں بھی آ جائے تم کو روزہ رکھنا. لیکن عیسائیوں نے اس کو بدل دیا, ان کے یہاں بھی گرمی ہی کا روزہ تھا, گرمی کا روزہ تھا, لیکن انہوں نے اس طریقے سے اپنا سال بنایا کہ وہ ہر موسم میں عدلتا بدلتا رہے. ہر موسم میں نہیں
बल्कि सिर्फ छोटा दिन जब हो और ठंडा दिन जब हो तो उन्हीं दिनों में और उन्हीं छोटे दिनों में रोजा रखना उन्होंने तय किया और लंबे दिनों का रोजा उन्होंने खत्म कर दिया। हमारे यहां ये बात नहीं है, कभी तो हम लोग 22 घंटों का रोजा रखते हैं और कभी 7-8 घंटे का रोजा रखते हैं। हमारा रोजा अदलता बदलता रहता है, कमोबेश होता रहता है, लेकिन उनका रोजा हमेशा एक ही मौसम में आता है और ये उनकी तबीयत ने किया और ये हमारी शरीयत ने किया। ये शरीयत और तबीयत का फर्क है और यही चीज हमारे मुसलमानों में भी अब पैदा हो रही है। वो आहिस्ता आहिस्ता शरीयत को अपनी तबीयत के सांचे में ढालने की कोशिश कर रहे हैं, शरीयत को तबीयत के सांचे में ढालना शुरू कर दिया है। ये नहीं कि अपनी तबीयत को शरीयत के सांचे में ढाल दे, अपने आप को शरीयत के हवाले कर दे, ऐसा नहीं है, बल्कि शरीयत को अपने हवाले कर लिया है, अपनी मुट्ठी में कर लिया है और ये हमारी शूमीय किस्मत है। यह हमारी अच्छी बात नहीं है, बुरी बात है। अल्लाह ताला इस उन बातों से हमें और आपको बचाए। दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना व शफीना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व शफीना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। तो रोजे जो फर्ज अल्लाह ने किए उसका जिक्र भी आज हमने सुना। रोजा फर्ज कब हुआ? 2 हिजरी में, इसको याद रखेगा। शाबान की 10 तारीख थी, अभी जो महीना गुजरा है शब बरात वाला, उसकी 10 तारीख थी। सन 2 हिजरी में ये आयत करीमा नाजिल हुई जिसको अभी हमने और आपने सुना है। उससे पहले सन 2 हिजरी से पहले भी मुसलमान रोजा रखते थे, लेकिन उनके रोजा रखने का तरीका यह था कि वो पहले मुहर्रम की 10वीं तारीख को रोजा रखते थे, उसके बाद मुहर्रम की 10वीं तारीख का रोजा मंसूख हो गया। हुक्म इलाही आया कि नहीं, हर महीने में दाऊदी रोजा रखो, हर महीने में 13, 14, 15 तारीख जो चांद की हो उस 3 तारीखों में तुम्हें रोजा रखना है। तो हम मुसलमान महीने में 3 दिन का रोजा रखते थे, तो साल भर में 36 दिन का रोजा हो गया। अभी भी 36 दिन का है, 30 दिन तो रमजान का है और उसके बाद 6 और उसमें मिला दिया है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी 6 को बाकी रखा है, 36 को बाकी रखा है। तो पहले भी 36 दिनों का रोजा सहाबे कराम रखते थे, लेकिन जब कुरान पाक की यह आयत करीमा रमजान शरीफ के बारे में नाजिल हुई, शहर रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, जब रमजान के महीने में यह आयत करीमा नाजिल हुई, रमजान से पहले इसकी फर्जियत हुई, तो अब पहले जो रोजा रखा जाता था मुहर्रम का और शबे बरात का वो मनसूख हो गया और सिर्फ रमजान का रोजा रहा। लेकिन उसमें इख्तियारात पहले बहुत ज्यादा थे। पहले इख्तियार यह था कि रोजा रखना चाहते हो तो रोजा रखो और अगर नहीं रखना चाहते हो तो फिदिया दे दो। इसका भी जिक्र आज हमने सुना है कुरान पाक में, आज हमने इसका भी जिक्र सुना है। रोजा रखने की ताकत है तो रोजा रखो और रोजा नहीं रख सकते हो तो फिदिया दे दो, एक सदक़े फित्र दे दो, तुम्हारा रोजा हो जाएगा। रोजा के कायम मकाम वो सदक़े फित्र हो जाएगा। लेकिन उसके बाद ये मामला, ये हुक्म सिर्फ उन फानी बुजुर्गों के लिए, जईफों के लिए, बीमारों के लिए बाकी रह गया कि जिनकी बीमारी अब ठीक ही नहीं होने वाली, जो इतने बूढ़े हो गए हैं कि अब दोबारा ताकत आने वाली ही नहीं है, तो उनके लिए वो हुक्म बाकी रहा कि वो रोजे के बदले में फिदिया दे दें। और फिदिया दे देने के बाद अगर अल्लाह ताला ने सेहत दे दी, बीमारी चली गई, कुछ ताकत आ गई, रोजा रख सकते हैं, तो जो फिदिया दिया था वो तुम्हारा खैरात में शामिल हो गया, नेकियों में शामिल हो गया, अच्छाइयों में शामिल हो गया, अब फिर तुमको रोजा ही रखना है, रोजा रखना पड़ेगा।
तो रोजे की फर्जियत सन 2 हिजरी के अंदर हुई। एक बात और याद रखिए कि सबसे ज्यादा हुक्म फराइज़े इस्लाम में से, फराइज़े इस्लाम 4 है ना, नमाज, रोजा, जकात और हज। ईमान के बाद ये फराइज़े इस्लाम जो है, अमल का जो हुक्म है वो 4 है, और सबसे ज्यादा हुक्म नमाजों का है, उसके बाद जकातों का है, जकात देने का है, उसके बाद हज का है। हज के बारे में तो पूरी एक सूरत ही नाजिल हुई है, सूरह हज, हज का है, और हज के बाद रोजे का है। रोजे का हुक्म सिर्फ 2-4 जगहों में है पूरे कुरान पाक में, लेकिन ये ऐसा फर्ज है कि सबसे ज्यादा मुसलमान इसी को करता है। यानी 80% मुसलमान ऐसा है कि जो नमाज नहीं पढ़ता है, 80%। 20% ऐसे मुसलमान हैं जो 5 वक्त की पाबंदी करते हैं, 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं। 80% मुसलमान ऐसे हैं जो 5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ते, लेकिन रोजा में उसका उल्टा है। 80% मुसलमान ऐसे हैं जो रोजा रखते हैं और 20% ऐसे होंगे जो नहीं रखते। हालांकि हुक्म नमाज का ज्यादा है, रोजों का कम है। रोजों का हुक्म कुरान पाक में कम आया है और नमाजों का हुक्म, उसकी ताकीद, उसके पढ़ने की शिद्दत, उसके लिए अल्लाह ताला ने ज्यादा रगबत दिलाई है, इसके बावजूद मुसलमान उसको कम करता है। हमारे यहां इंडिया में तो ऐसा है कि 90% औरतें नमाज नहीं पढ़ती। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। 90% औरतें नमाज नहीं पढ़ती, 10% ऐसी हैं जो नमाज पढ़ती हैं, लेकिन रोजा 90% औरतें रोजा रखती हैं और 10% नहीं रखती। यानी जिसका हुक्म कम है उसकी इत्तबा ज्यादा है, उसकी उस पर अमल ज्यादा है, और जिसका हुक्म कम है उस पर अमल ज्यादा है, और जिसका हुक्म ज्यादा है उस पर अमल कम है। ये क्यों ऐसा होता है? ये इसमें हमारी नफसानियत है, इसमें हमारी नफसानियत है, तो इससे हमें और आपको बचना चाहिए। जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने ज्यादा दिया है उसकी पाबंदी ज्यादा करनी चाहिए, जिसका हुक्म कम है उसकी भी पाबंदी करनी चाहिए, इसलिए कि हुक्म है, हुक्म है, और हुक्म के मुताबिक हमें और आपको चलना चाहिए। बहरहाल मैं अर्ज ये कर रहा था कि रोजा सन 2 हिजरी में फर्ज हुआ और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा कब फरमाया? 11 हिजरी में। सन 11 हिजरी में प्यारे नबी ने पर्दा फरमाया, तो कुल 9 साल ऐसे होते हैं कि 9 साल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान शरीफ का रोजा रखा, 9 साल तक रोजा रखा, इसलिए कि उस 9 ही साल के अंदर इसकी फर्जियत हुई थी। उससे पहले रमजान का रोजा फर्ज नहीं था, दूसरे रोजे लोग रखा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 साल तक रमजान शरीफ का फर्ज रोजा रखा और 9 साल में 5 मरतबा 30 का चांद हुआ और 4 मरतबा 29 का चांद हुआ। ये भी अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने एक फार्मूला रख दिया कि देखो महीना 30 का भी हो सकता है और 29 का भी हो सकता है, इस तरीके से भी महीना होगा और इस तरीके से भी महीना होगा। हमारे नबी से बढ़ करके अल्लाह के बाद कौन है जो गैब का जानने वाला है? अल्लाह के बाद हमारे नबी से बढ़ करके कौन है जो गैब का जानने वाला है? क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं होता था? क्या चांद तो हो गया है लेकिन अब्र की वजह से नजर नहीं आता है? चांद आ गया है लेकिन अब्र की वजह से नजर नहीं आता है। प्यारे नबी देखते थे लेकिन अपने देखने पर फैसला नहीं दिया, बल्कि हमारी आंखों पर उसका फैसला छोड़ दिया है, हमारी आंखों पर उसका फैसला छोड़ दिया। मुसलमानों, तुम देखो तो फैसला करो, तुम न देखो तो फैसला न करो। तो अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन को जितना ज्यादा आसान बनाने की कोशिश की है, हम उसको उतनी ही सख्त बनाते हुए चले जा रहे हैं।
अल्लाह ताला हमें और आपको सही रास्ते पर प्यारे नबी के इत्तबा के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए।